इस पेड़ को देखिए आप बहुत गौर से। इसको कुरौंदा बोलते हैं हमारे उत्तर प्रदेश की भाषा में। जिस बच्चे को खांसी जुकाम बुखार साथ ना छोड़ता हो, वो इसके रस को गुनगुना करके छाती में मले, हाथ पैर के तलुओं में मले और 2-4 बूंद बच्चे को पिला दीजिए। इसी तरीके खुराक बढ़ाते हुए बड़े बुजुर्गों में और अपने जवान बच्चों में भी काम करता है और खांसी जुकाम बुखार को ये तुरंत 100% सही कर देता है। सन्नपात तक को ठीक करता है।